गाइस 3 ऐसे सुपर कार्स के बारे में बताता हूँ जो कि आज के यूथ को बहुत ही ज्यादा पसंद आ रही है। और ये कार तो इंडिया में मिलती भी नहीं है, फिर भी लोग इन कारों को बाहर के देशों से एक्सपोर्ट करा रहे हैं। नंबर 3 पे है टोयोटा सुप्रा। और टोयोटा सुप्रा का लुक और उसका साउंड देख कर भले भले इसके दीवाने हो जाते हैं। और इसकी एक्शन प्राइस है सिर्फ 85 लाख रुपये। नंबर 2 पोर्शे 718 बॉक्सटर। ये कार बहुत ही ज्यादा पावरफुल और रिलायबल है। इसका क्रेज इंडिया में बहुत ही ज्यादा हाई लेवल पर है और इस कार को एलवी शादी भी ऑन करते हैं, जिसकी एक्शन प्राइस 1,37,00,000 रुपये है। नंबर 1 जानने से पहले आप भी बजरंग बली के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री राम जरूर से लिखें। नंबर 1 फोर्ड मस्टैंग जीटी। फोर्ड इंडिया छोड़ के चली गई है, पर इस कार का क्रेज इंडिया में बहुत ही ज्यादा है और इसकी एक्शन प्राइस 75 लाख रुपये है।